मेरे चैनल में स्वागत है। और एक बार मैं आज दिखाने वाला हूँ मेरा बाइक का साइलेंसर कैसे चेंज होगा और साउंड कैसे चेंज होगा। मैं वीडियो में छोड़ा था, थोड़ा मिस्टेक हो गया था, बीच में पत्ता वत्ता ढुका दिया था, तो उसके लिए सॉरी दोस्तों। मैं फिर से अच्छे से बना रहा हूँ, आप देख। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं सबसे पहले बोल देना चाहता हूँ कि पहले गाड़ी का साउंड कैसा है वो पहले सुन लीजिए, तो दूसरा बात दिखाऊँगा। सबसे पहले गाड़ी का हमें एयर फिल्टर खोलना पड़ेगा। यह है एयर फिल्टर का बॉक्स, आप देख लीजिए, इसको खोलना पड़ेगा। उसके लिए एक तो स्क्रू ड्राइवर ले लीजिए, इतना लंबा है मेरे पास। मैं देखिए फ्रेंड्स, ये मैं खोल चुका हूँ। जो ये अंदर में है इसको बोलते हैं एयर फिल्टर। इसको निकालने से ही ना जो गाड़ी का साउंड है वो चेंज हो जाएगा। देखिए मेरा इतना ख़राब हो चुका है, कार्बन हो गया, पूरा फट फुट गया है। इसको मैं अभी चेंज करूँगा बाद में। और फ्रेंड्स, जो एयर फिल्टर है इसको मत लगाइएगा। और दूसरे वाला वीडियो में मेरा गलती हो गया था, तो उसके लिए सॉरी। एयर फिल्टर मत लगाइएगा, इसको जो कवर है इसको भी मत लगाइएगा। तो इसको लगा दीजिए। लगाने के बाद अब गाड़ी चलेगा। मैं आपको चला के अभी दिखा रहा हूँ, पहले देख लीजिए। साउंड इधर से निकले। तो आज के लिए दोस्त इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिएगा। और वीडियो को हो सके तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ताकि ऐसा कोई भी नया वीडियो आपके पास पहले आ पाए।